ये सारी दारू तो मैं नीचे फेंक ही दूंगी। यार मेरा तो दिल चाह रहा है इस चंपा को गोली से उड़ा दूं। अगर आप खुद को बहुत इंटेलिजेंट मानते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर आप खुद को एक गधा मानते हो तो रहने दो फिर। और अगर आपको लिखना आता है तो कमेंट में अपने अपने कंट्री का नाम लिखो। यार वो भैया परेशान मत, तो मैं नीचे आ गया। वाह वाह यार, आज तो सारी बोतल भर लूंगा। यार अब तुम लोग सोच रहे हो कि शाम आया कैसे, मैंने उसे मैसेज कर दिया था। सारी बोतलें खाली कर दी साले की। अभी दिखाता हूँ अपना जलवा। अरे चंपा उधर तो देखो। इसमें क्या है? जलवा है हमारा।